શોલે ફિલ્મના જય અને વિરૂની જોડીને પણ ટક્કર મારે તેવી આ બે બહેનો મંદા અને ઉષાની જોડી છે તમે અમદાવાદના વાસણા ધરણીધર કે પાલડી બાજુથી નીકળતા હશો તો સાઈટ કાર સ્કૂટર સાથે આ બંને બહેનોને ચોક્કસથી તમે જોયા હશે એંશી વર્ષ વીતી ગયા છે છતાં જુસ્સો અડીખમ છે છ્યાશી વર્ષના મંદાબહેન અને ત્ર્યાસી વર્ષના ઉષાબહેન એસી વર્ષથી એકબીજાની સાથે રહે છે પરંતુ એકબીજાના સહારે મસ્ત મોજથી તેઓ જીવન જીવી રહ્યા છે મોટા મંદાબેન સ્કૂટર ચલાવે અને નાના ઉષાબેનને સ્કૂટર ચલાવતા નથી આવડતું એટલે તેઓ સાઈડ કારમાં બેસી અમદાવાદના રસ્તા ઉપર સફરની જિંદગીની મોજ માણે છે બંને તેમની મૈત્રી અને સ્કૂટર યાત્રા વિશે શું કહે છે આવું જાણીએ સ્કૂટર વાલી બા કો હમકો મિલના હે તો લોગ આપકો સ્કૂટર વાલી બા સે ભી જાનતે હૈ कब से आपने ये सीखा क्या जरूरत थी आपको ये सीखने की और कितना फायदेमंद है ये सीखना आपके लिए आ, मैंने सिक्सटी टू से सीखा है ये स्कूट बासठ वर्ष त्यार स्कूटर सीखी चूँ और सीखानूँ सॉरी मैं बासठ साल की थी तब से सीखा सीखाना क्या कर, किसी को मैं काम बताओ हो न हो मेरे को तकलीफ पड़ती थी उसको भी दुख होता था मेरे भी दुख होता था इसलिए मैंने सोचा कि मैं कितनी तकलीफ पढ़, पढ़, पढ़ने दूँ मन स्कूटर तो सीख लूँ ये दरमियान मेरे को एक बहन मिली जो अपंग थी उसका मैंने स्कूटर मिल गया थोड़ा दिन स्कूटर पढ़ भी गया पर मेरे को अच्छा नहीं लगा कि ये तो मेरे को बहुत मुश्किल होगा तो मैंने सीख लिया तब से मैं इसी का स्कूटर चलाती बहुत जा, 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 हिम्मत भर मैं स्कूटर चलाती मैंने कोई किसी की बीक नहीं है अभी से तक तो कोई किसी का एक्सीडेंट नहीं थी किसी जगह थड़े भी नहीं कोई मैं मेरे को बोला है कि मेरे को ऊपर बोलते बा बा, बा आ, आपको घर हो आपको कोई बुलाते हैं आप घर हो आराम करो मैं तू तो मैं तो आराम नहीं मैं तो प्लेन भी उड़ा सकती हूँ मेरे को स्कूटर स्कूटर नहीं लगता है। ये है। मेरा परिवार का एक सभ्य है सदस्य है इसी तरह हम स्कूटर को रखते हैं स्कूटर मेरा मैं बाहर निकलूँ तो स्कूटर है तो मेरा शरीर में जब रोग है वो सब चला जाता है अच्छा खास करके जब छियासी साल की उम्र आती है तो अमूमन लोग एक दूसरे को कहते हैं कि भाई अस्सी साल हो गए हैं आप मत टू व्हीलर को चलाइए छियासी साल पे आप कह रहे हैं परिवार का सदस्य है मैं इसे देखते ही स्वस्थ हो जाती हूँ सारे रोग दूर हो जाते हैं शारीरिक भी समस्याएं उम्र के साथ होती हैं कुछ शारीरिक तकलीफ हैं मैं जब स्कूटर पर बैठे हूँ रोग है मालूम ही नहीं पड़ता है पर जब मैं चल, जाती हूँ तब मेरे को ऐसा लगता है कि छियासी उम्र में चलाती मेरे को गौरव होता है ओ मैं चलाती हूँ मैं मे, मेरे को सब बोलते हैं कोई स्कूटर वाला बोल कोई रिक्शा वाला भाई एक बस वाला तो बाय बा ऐसे तरह तरह बोला तो मेरे को बहुत अच्छा लगता था अच्छा लगता मैं ऐसे गौरव लेती हूँ कि मेरे सौ साल की उम्र से आई तुम तो ही चला के चला चलाती रहो क्या कहेंगे आप उन महिलाओं को जो खास करके टू व्हीलर चलाने से डरती हैं क्योंकि अब तो हम देखते हैं बहुत सारी महिलाएं रोड पे टू व्हीलर चलाती हैं लेकिन आज भी वो समय है कि हम जब बुलेट चलाते हुए महिलाओं को देखते हैं तो लोग एक बार देखते रह जाते हैं लेकिन आप छियासी साल की उम्र में टू व्हीलर चला रही है साथ में आपकी बहन भी मौजूद रहती है मैं वैसा मानती हूँ डर है वहाँ प्रीत नहीं है क्या जीत नहीं है बस ऐसा मानती हूँ चाहे छोटी उम्र के चाहे बड़ी उम्र के पर डर नहीं होना चाहिए मैं गांव में जाती थी अकेली जाती थी गांव में तो दारूडियाई मिलता सब मिलता मेरे को कोई भीक नहीं लगती थी जाती थी मेरे को क्या कर देगा कितने कितने साल की आपकी उम्र थी जब आप ये टू व्हीलर चलाना सीखी सिक्सटी टू में सिक्सटी टू की हमारी उम्र थी तब से मैं चला रही पहले तो फोर स्ट्रोक था वो झाड़ पड़ा स्कूटर बिगड़ गया तब से मैंने नया लिया કેવું ફીલ તમને થાય છે કારણ કે તમે તમારી બહેનની સાથે સતત ફરતા હો છો અમે લોકો જે આ ફરી લઈએ છીએ કરીએ છીએ અમારા કામો સાઈડ કાર્ડ ચલાવવાથી અમારા કામો જલ્દી પતી જાય છે અને નાના મોટા કામો પણ મેં ઘણા કરેલા છે તો છે ને કંબાલના બંને દાદી અમદાવાદના રસ્તા પર આ જય વીરુની જોડી જ્યારે પણ નીકળે છે ત્યારે લોકો બોલી ઉઠે છે વાહ ક્યાં કહેના હે બ્યુરો રિપોર્ટ ગુજરાત તક